Fishing? जी, ये कल हमने एक क्वेश्चन किया था इसके हवाले से। अगर आपका कोई क्वेश्चन है एडजस्टिंग एंट्रीज के हवाले से, इनकम स्टेटमेंट के हवाले से, या बैलेंस शीट के हवाले से अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो इसमें से ले लें। और जो लोग हमें ज्वाइन कर रहे हैं सेशन में, दे आर रिक्वायर्ड टू मार्क देयर प्रेजेंस, अपना रोल नंबर लिख के प्रेजेंट सर कर रहे हैं। Okay, anyone of you, please open your mic and just let me know that if anyone of you is having any question relevant to this, otherwise I have to move forward. Chale, if I have no question, is a good question, fine. So, kal tak humne discuss kiya tha, that is how we can prepare an income statement and a balance sheet. Theek hai. So, aaj hum bunyadi taur pe discuss karenge aapse the concept of the closing journal entries. Theek hai. तो नॉर्मली हम लोग क्या करते हैं, दैट इज वी आर रिक्वायर्ड टू प्रिपेयर द क्लोजिंग जर्नल एंट्रीज एट द एंड ऑफ ईच अकाउंटिंग पीरियड इन ऑर्डर टू ब्रिंग द बैलेंस ऑफ नॉमिनल अकाउंट इक्वल टू जीरो। ओके, अब इसमें बुनियादी तौर पे यहाँ पर जो मामला हमारे पास चलता है, वी आर हैविंग थ्री सॉर्ट ऑफ एंट्रीज। वन इज कॉल्ड एज जर्नल एंट्रीज, सेकेंड इज कॉल्ड एज एडजस्टिंग जर्नल एंट्रीज एंड थर्ड इज कॉल्ड एज दैट इज क्लोजिंग एंट्रीज। ठीक है, जर्नल एंट्रीज का बेसिक मीनिंग ये होता है कि वी वुड लाइक टू कीप द रिकॉर्ड ऑफ द डे टू डे मैटर इन द बुक्स ऑफ अकाउंट। ओके, सेकंड थिंग इज एडजस्टिंग जर्नल एंट्रीज आर द स्पेशल एंट्रीज टू विच वी हैव टू प्रिपेयर एट द एंड ऑफ ईच अकाउंटिंग पीरियड इन ऑर्डर टू मेक एन एडजस्टमेंट इन द एग्जिस्टिंग अकाउंट। ओके, एंड देन वी हैव द कॉन्सेप्ट ऑफ दैट इज क्लोजिंग एंट्रीज। क्लोजिंग एंट्रीज आर ऑल्सो प्रिपेयर्ड एट द एंड ऑफ द पीरियड बट देयर ऑब्जेक्टिव इज टू क्लोज वो बुनियादी तौर पर क्या है। अपना माइक बंद कीजिएगा, ये बहुत पासना है, प्लीज। जी ठीक है, तो इसमें हम बात कर रहे थे कि दैट इज वी आर हैविंग थ्री सॉर्ट ऑफ, यू कैन से दैट नॉमिनल अकाउंट। हमारे पास तीन नॉमिनल अकाउंट्स हैं, वन इज कॉल्ड एज द एक्सपेंस, सेकंड इज कॉल्ड एज द ड्राइंग एंड थर्ड इज कॉल्ड एज द इनकम। सो वी वुड लाइक टू ब्रिंग देयर बैलेंस इक्वल टू जीरो। ठीक है, नाउ द क्वेश्चन अराइजेस दैट व्हाई देयर इज अ नीड टू ब्रिंग देयर बैलेंस इक्वल टू जीरो, बिकॉज we would like to separate the one year expenses with another year expenses, we would like to separate the drawings of one period from another period, and we also would like to separate the income from one period to another period. Theek hai, if we are not going to close the expense account, if we are not going to close the drawing account, and if we are not going to close the income account, then the balances of this year will be transferred into the next year, and in this way we will not be able to differentiate it. Either this, either it is going to consider the expense of this period or it is an expense of the last period. That is what we are going to require it, that by the end of every period we are required to bring the balance of nominal account equal to zero. So we are required to close the expenses, drawings and income. We are required to close the expenses, drawing and income. So the normal balance of your expense is debit, normal balance of your drawing is debit, and your income is also debit, credit. Okay, so if we want to close it, to expense or debit hai to use credit karke cancel kar diya jata hai, aur drawings agar hamare paas debit hai to isko credit kar diya jata hai, agar income hamare paas credit hai to isko hum debit kar denge. Okay, in logon ke paas Dupri ki kitab available hai, fine, those who have the book of the Dupri, fine. So they may consult the chapter number 3, which is about the closing journal entry. So they may go through this concept from out of that. Okay? So main yahan pe general cheez aapko bata deta hu ki generally hamara kya hai. Theek hai? Ab hame kya karna hai? Yesterday I have discussed with you the income statement and balance sheet. Okay? Ab hame kya kya information chahiye? We need the data relevant to the expenses, and we also need data relevant to the
दैट इज योर इनकम। ठीक है, तो अगर हम दोबारा से अगर हम नीचे चल के देखें तो हमारी जो सेल्स थी 170,000 के थे, ठीक है, और उसके बाद हमारा जो सेल रिटर्न एंड अलाउंसेस था वो 6,000 का था। ओके, तो जो हमारा सेल्स है 170,000 का, उसका नॉर्मल बैलेंस क्रेडिट है, तो हम इसको डेबिट करने जा रहे हैं। तो जो सेल रिटर्न एंड अलाउंस का नॉर्मल बैलेंस होता है वो हमारा डेबिट होता है, तो हमने क्रेडिट कर दिया। ठीक है, इसी तरह से कल हमने देखा था कि व्हेन वी हैव प्रिपेयर्ड एन इनकम स्टेटमेंट एट दैट मोमेंट वी वर हैविंग अनदर इनकम इन द नेम ऑफ द इंटरेस्ट इनकम। इनकम का बैलेंस हमेशा क्रेडिट होता है, तो हमने इसको डेबिट कर दिया, तो ये इंटरेस्ट इनकम आपको नजर आ रहा होगा। ठीक है, कल जब मैंने एडजस्टिंग जर्नल एंट्री आपको पढ़ाई थी तो इस एडजस्टिंग जर्नल एंट्री के अंदर हमने जो एंट्री की थी वो बुनियादी तौर पर क्या था, ये दोबारा से आप लोगों के सामने रखता हूँ एडजस्टिंग जर्नल एंट्री को। ये भाई ये नूतन जाफरी नाम है, देखिए आप में से लुटन जाफरी कौन है भाई, ये आपका क्लास फेलो है कोई, ये लुटन जाफरी? नो सर। आप लोग ना थोड़ा सा ये जरा काइंडली याद कीजिएगा, खास तौर पे ये क्लास के जो स्टूडेंट्स हैं, you are not required to share any kind of link with any of you, can say that with any person who is having no connection। घर में बैठे बैठे ना आप लोगों को परेशानी शुरू हो जाती है, और वो परेशानी बुनियादी तौर पे ये है कि why not you have to share this link with your friends, with your relatives, ठीक है, they do not know भाई उसके किस काम की ये financial accounting है, बजाय वो क्लास के अंदर जो है वो ट्रबल क्रिएट करना शुरू कर देता है, और आप लोग पता नहीं दुनिया को बताना चाहते हो कि हम किस तरह से ऑनलाइन क्लासेस लेते हैं। यार बाज अशरफ इसी क्लास का स्टूडेंट है, यस सर। चलिए थोड़ा सा ख्याल करें, मसलन ऐसे ना ऐसे वक्त ना जाया करें किसी को, ये भी पता नहीं को लुटन साहब आए बैठे थे यहाँ पे और उसने वो माइक ऑन किया हुआ था। अच्छा जी, इसको एडजस्टिंग एंट्री को देखिएगा, इसमें हो क्या रहा है कि कल हमने क्या किया था कि ओपनिंग इन्वेंट्री को क्रेडिट कर दिया, दिस इन्फॉर्मेशन वाज अवेलेबल इन द ट्रायल बैलेंस, परचेजेस डेबिट से क्रेडिट कर दिया, और ट्रेड इन हमारा डेबिट था उसको भी क्रेडिट कर दिया। यासर मुस्लिम अपना माइक बंद करेंगे आप, जी। तो इसमें हम क्या कह रहे थे, ओपनिंग इन्वेंट्री हमारा क्रेडिट हो रहा है 22,000 से, परचेजेस 1,11,900 के क्रेडिट हो रहे हैं, फ्रेट इन हमारा 500 से क्रेडिट हो रहा है, जबकि डेबिट हो रही है हमारे पास जो चीजें हैं वो परचेज रिटर्न एंड अलाउंसेस हैं। तो मैंने कल आपको क्या कहा था, टेक्निकली वी आर गोइंग टू क्लोज दिस अकाउंट इनटू टू अकाउंट इन विच वन इज कॉल्ड एज मर्चेंडाइज इन्वेंट्री, सो मर्चेंडाइज इन्वेंट्री इज योर एसेट एंड सेकेंड थिंग इज योर कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड। ठीक है, तो कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड अकाउंट हमारा ओपन है, ये हमारा डेबिट बैलेंस है क्योंकि ओपनिंग इन्वेंट्री डेबिट थी, क्रेडिट कर दिया, परचेजेस डेबिट से क्रेडिट कर दिया, फ्रेट इन डेबिट था 500 से उसको क्रेडिट कर दिया, और 200 से परचेज रिटर्न क्रेडिट से इनको डेबिट करके कैंसिल कर दिया। तो अब हमारे पास कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड अकाउंट है जो कि डेबिट है। अब हम जिस वक्त क्लोजिंग एंट्रीज करेंगे तो अब आपको नाउ देर इज नो नीड टू क्लोज द परचेजेस, नाउ देर इज नो नीड टू क्लोज द यू कैन से दैट ओपनिंग इन्वेंट्री, ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन एक्सपेंसेस, परचेज रिटर्न अलाउंस, परचेज डिस्काउंट, बिकॉज यू हैव ऑलरेडी एडजस्टेड ऑल दीज आइटम इनटू एन अकाउंट दैट इज कॉल्ड एज अ कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, सो नाउ देयर इज अ नीड टू क्लोज द कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड हमारा क्या है, एक्सपेंस है। ओके, सैलरी हमारा एक्सपेंस है, एडवर्टाइजमेंट हमारा एक्सपेंस है, यूटिलिटीज हमारा एक्सपेंस है, रेंट हमारा एक्सपेंस है, इंश्योरेंस हमारा एक्सपेंस है, डेप्रिसिएशन एक्सपेंस है, इंटरेस्ट एक्सपेंस है, बैड डेट एक्सपेंस है। ठीक है, तो बुनियादी तौर के ऊपर हमारा जो है वो क्या बना कि ये हमारे जो है इनकम में हमारे पास दो आइटम थे, एक सेल था, एक इंटरेस्ट इनकम थी, और दूसरा हमारे पास सेल का कॉन्ट्रैक्ट था, सेल रिटर्न एंड अलाउंस, इसको भी हमने क्लोज करना है। ठीक है,
अब आप इसको चेक कर सकते हो कि वी हैव क्लोज द एक्सपेंसेस, वी हैव क्लोज द इनकम, हाउएवर नो इन्फॉर्मेशन इज अवेलेबल विद रिस्पेक्ट टू ड्राइंग। अगर ड्राइंग से रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन होगी तो फिर हम उसके लिए अलहदा जो है क्लोजिंग एंट्री पास करेंगे। Remember that drawing is always be adjusted into an account, that flows into an account that is called as a capital. So, उस process में हम drawing debit होता है तो उसको credit कर देते हैं और उसके difference को transfer कर देते हैं into a capital account. Okay? अब कल हमने जो income statement बनाई थी उस process में हमारा क्या बन रहा था? We were having a loss और हमें loss हो रहा था 5353 का। तो इसका मतलब है अभी भी आप अपने credit balance का total करेंगे तो your credit side is higher. उसमें से अपने डेबिट साइड को माइनस करेंगे तो आपका जो डिफरेंस आएगा 5353। सो दिस डिफरेंस इज गोइंग टू बी ट्रांसफर्ड इनटू एन अकाउंट दैट इज कॉल्ड एज कैपिटल। अगर हमें मुनाफा होगा तो कैपिटल क्रेडिट होगा, अगर हमें लॉस होगा तो देन योर कैपिटल इज गोइंग टू बी डेबिटेड। ठीक है, तो इफ यू वुड लाइक टू टेक एनी क्वेश्चन अप टिल नाउ, ये क्लोजिंग एंट्रीज के, क्लोजिंग एंट्री के हवाले से अगर आप क्वेश्चन लेना चाहते हैं तो यू आर वेलकम। They won't like to take any question. ठीक है जी, नेक्स्ट में आ जाए। नेक्स्ट वी हैव द कॉन्सेप्ट ऑफ दैट इज पोस्ट क्लोजिंग ट्रायल बैलेंस। ठीक है, पोस्ट क्लोजिंग ट्रायल बैलेंस, कि हमारे पास पोस्ट क्लोजिंग ट्रायल बैलेंस जो है वो कैसे आएगा। अब पोस्ट क्लोजिंग ट्रायल बैलेंस के अंदर देखें कि इनकम स्टेटमेंट के सारे आइटम्स को हमने क्लोज कर दिया और ड्राइंग की इन्फॉर्मेशन नहीं थी तो ड्राइंग को हमने क्लोज नहीं किया। ठीक है, अब हमारे पास जो आइटम बचेंगे वो तीन किस्म के होंगे, वन इज योर एसेट, सेकंड इज योर लायबिलिटी एंड थर्ड इज योर ओनर्स इक्विटी। ठीक है, एंड वी हैव टू ट्रांसफर दिस इन्फॉर्मेशन इनटू द नेक्स्ट अकाउंटिंग पीरियड। हमने क्या करना है, अब हमारे पास तीन चीजें होंगी, दीज आर द बैलेंसेस टू होम वी हैव टू, दीज आर द बैलेंसेस, ये वो बैलेंसेस होंगे जिसको अब हम नेक्स्ट पीरियड के अंदर क्या करेंगे, ट्रांसफर करेंगे। अब कैश हमारे पास 3000 का है। ठीक है, कैश हमारे पास 3000 का है, प्रीपेड इंश्योरेंस 900 का है, अकाउंट रिसीवेबल 12000 के हैं। हमेशा याद रखिएगा जब हम पोस्ट क्लोजिंग ट्रायल बैलेंस बनाएंगे तो फिर हमें ग्रॉस वैल्यूज देनी पड़ेंगी। ठीक है, वी आर नॉट रिक्वायर्ड टू डिटरमिन द नेट बुक वैल्यू एज वी हैव कंप्यूटेड व्हाइल प्रिपेयरिंग द बैलेंस शीट। तो अकाउंट रिसीवेबल मैं लिख रहा हूँ 12000 के, लेकिन अलाउंसेस फॉर बैड डेट्स का अकाउंट लिख रहा हूँ 360, दिस इज क्रेडिट बैलेंस। ठीक है, नोट रिसीवेबल 27, इंटरेस्ट रिसीवेबल 27, नोट रिसीवेबल 2000, इंटरेस्ट रिसीवेबल 27000, एंडिंग इन्वेंटरी ऑफ मर्चेंडाइज 13000, फर्नीचर एंड इक्विपमेंट हमारे पास है 20000 के, एंड देन एक्युमुलेटेड डेप्रिसिएशन ऑफ फर्नीचर एंड इक्विपमेंट इज 4800, अकाउंट पेएबल 10800, बैंक लोन पेएबल 8000, देन वी हैव यू कैन से दैट इंटरेस्ट पेएबल 60, एंड फाइनली वी हैव आर एच मी एस कैपिटल 26970। You can take the balance of both of the sides. It should be the same. It should be equal. Okay. Just to please open your mic and comment on that, that what you have learned it. If you are having any question in it, you are welcome to ask the question. Ji. All of you are sleeping? No sir. तो इसमें समझ ला लिया ये मैंने क्या किया? Yes sir. चलो बड़ी अच्छी बात है, that if you got at my point, that is what basically the closing entries is. चलो ये इसको, ये हमारा इसका process जो है ना ये खत्म हुआ। ठीक है, now I'm moving toward another concept that is called as the merchandise inventories.
चैलेंज अब हमारे पास नेक्स्ट चैप्टर है, दैट इज द चैप्टर नंबर 7 व्हिच इज अबाउट द मर्चेंडाइज इन्वेंटरी। अब आप लोगों ने क्या करना है कि यू आर रिक्वायर्ड टू सॉल्व ऑल द क्वेश्चन इन चैप्टर नंबर 6 एक्सेप्ट दैट इज योर कॉम्प्रीहेंसिव प्रॉब्लम्स। कॉम्प्रीहेंसिव प्रॉब्लम्स नहीं आप करेंगे, उनको छोड़ देंगे। उससे पहले के जितने भी क्वेश्चंस हैं वो आप सब सॉल्व करोगे, 6.1, 6.2, 6.3, ठीक है, और अगर आपका बस यहाँ तक, यहाँ 6.4 जो भी होगा आपका, लेकिन कॉम्प्रीहेंसिव प्रॉब्लम आपने सॉल्व नहीं करने। कॉम्प्रीहेंसिव प्रॉब्लम जो है, अगर कोई मौका मिला तो देन आई कैन डिस्कस दिस प्रॉब्लम लाइव इन अ लाइव सेशन इन अ क्लास, ओके। नेक्स्ट अब हमारे पास चैप्टर आ रहा है, दिस इज कॉल्ड एज द मर्चेंडाइज इन्वेंट्री, ठीक है। इसमें हमारे पास जो बुनियादी तौर पे इश्यू है वो है दैट इज द इन्वेंट्री कॉस्टिंग मेथड। इन्वेंट्री कॉस्टिंग मेथड इज गोइंग टू इंडिकेट दैट व्हाट इज द प्राइस एट विच वी शुड रिपोर्ट द इन्वेंट्री इन द बुक्स ऑफ अकाउंट, ठीक है। दिस टॉपिक इज वेरी मच इम्पॉर्टेंट इन अ वे दैट दैट व्हेनेवर यू वुड लाइक टू मैनेज योर प्रॉफिटेबिलिटी, सो यू मे बी एबल टू मैनेज योर प्रॉफिटेबिलिटी बाय चूजिंग एनी वन ऑफ द इन्वेंट्री वैल्यूएशन मेथड। So that's why it is important for you to understand the concept that how the manager they can craft the profitability. Okay, manager अपने लिए profit को कैसे पैदा करता है, ठीक है। तो sometimes they may be able to create a profit simply by manipulating information in the accounting record. So if you know about the logic, so it is easier for you to manage your profitability. So because we are having a two sides that we would like to show the high profitability to the shareholder and to the prospective investor because we would like to attract them or we would like to sell our share in the market, okay. But on the other hand side, from the perspective of taxation authorities, we would like to show the lower profitability because low profit will lead to low taxes, and low taxes basically mean that is the low outflow of cash. Remember that cash flow is the soul of an organization. बाजुकात बंदा कहता है ना मेरी जान निकल रही है लगता है, तो जो जान निकलने वाला चक्कर होता है ना, तो जब कैश उसकी जेब में से निकलता है तो आदमी की जान निकलती है, ठीक है। तो that's why the cash is the soul of an organization, okay? अब यहाँ पे वो आपके साथ डिस्कस कर रहा है द कॉन्सेप्ट ऑफ टाइप्स ऑफ इन्वेंट्रीज, फाइन। तो हमारे पास इन्वेंट्री का जो टर्म यूज होता है दैट एनीथिंग विच यू हैव एक्वायर्ड फॉर द सेक ऑफ सेल, एनीथिंग विच यू हैव एक्वायर्ड फॉर द सेक ऑफ सेल, इट विल बी ग्रुप डाउन इनटू एन अकाउंट दैट इज कॉल्ड एज मर्चेंडाइज इन्वेंट्री। सो इन्वेंट्रीज आर क्वांटिटीज ऑफ गुड्स और मटीरियल ऑन हैंड, ठीक है। दैट इज इन्वेंट्रीज आर क्वांटिटीज ऑफ गुड्स और मटीरियल ऑन हैंड। मर्चेंडाइज इन्वेंट्रीज आर गुड्स दैट आर हेल्ड फॉर रीसेल बाय द मर्चेंडाइजिंग कंसर्न। इसमें भी those who have already done their, you can say the DCOM, and their people have already studied a one course of that is cost accounting, fine. So they are knowing that in a manufacturing concern we are having three sort of inventories. One is called as the inventory of raw material, second is called as work in process, mean that the inventory of partially completed product, and finally we have that is the inventory of finished product, fine. However, in a trading concern, we are having one inventory that is called as merchandise inventory. So anything which you are going to held in your warehouse or in shop for the sake of sale, this is technically your inventory, fine, and you can liquidate it there, and you have purchased this item for the sake of sale in the market. अब यहाँ पे matching merchandising cost का concept देता है, just like beginning inventory है, तो उसमें उसने plus किया purchases को, then we are having a goods available for sale, ठीक है। अब जो गुड्स अवेलेबल फॉर सेल हमारे पास होंगे, अगर हम आपसे ये पूछें कि बताएं ये कहाँ गए, ठीक है, अगर गुड्स अवेलेबल फॉर सेल आए हैं तो अब हमने ये पूछना है कि बुनियादी तौर पे ये कहाँ पर गए, ठीक है। तो ये कहाँ पे गए, तो ये दो जगहों पे जा सकते हैं, इधर दिस गुड्स अवेलेबल फॉर सेल, आइदर दे आर द पार्ट ऑफ व्हाट दैट इज योर एंडिंग इन्वेंट्री और दे आर द पार्ट ऑफ द कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, ओके। तो ये चीज है, इसको जरा देखिएगा। यहाँ पे जस्ट लाइक फिर उसके बाद कुछ कॉन्सेप्ट डिस्कस करता है। यहाँ पे उन्होंने एक बॉक्स आपको दिया हुआ है, ठीक है, 94 और 95 के हवाले से, ठीक है। तो यहाँ पे वो क्या कहता है कि अगर हमारे पास बिगनिंग इन्वेंट्री हो तो प्लस उसमें परचेजेस कर दें तो गुड्स अवेलेबल फॉर सेल आ जाता है, लेस एंडिंग इन्वेंट्री करें तो फिर हमारे पास कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आ जाता है। अब वो यहाँ पे ये कहता है कि लेट्स सपोज अगर आप अपनी इन्वेंट्री को 1000 से ओवर वैल्यूड कर देते हैं, इफ यू फॉर इंस्टेंस मेरे पास जो सामान है 5000 रुपए का है, लेकिन मैं उसको अपनी किताबों में 6000 रुपए का लिखता हूं,
ठीक है, दैट आई एम हैविंग अ गुड्स, मेरे पास कुछ चीजें हैं, ठीक है, और वो जो है उनकी वर्थ है 5000, लेकिन मैं अगर उनको अपनी इनकम स्टेटमेंट, मैं अगर उनको अपनी बैलेंस शीट, मैं अगर उसकी एंडिंग इन्वेंटरी की वैल्यू जो है वो 6000 रुपए लिखूं, तो टेक्निकली मैं क्या करने जा रहा हूँ, आई वुड लाइक टू डिटरमिन द वैल्यू ऑफ माय इन्वेंटरी बाय 1000 मोर, तो मेरी इन्वेंटरी ओवरस्टेट हो जाएगी और जो मेरी कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड है वो रिड्यूस हो जाएगी. तो जब मेरी इन्वेंटरी ओवरस्टेट होगी और कॉस्ट ऑफ गुड्स रिड्यूस होगा, तो इसका मतलब है जो मेरे 94 के जो प्रॉफिट हैं वो बढ़ जाएंगे, ठीक है. लेकिन रिमेंबर दैट द एंडिंग इन्वेंटरी ऑफ दिस पीरियड विल बिकम द ओपनिंग इन्वेंटरी ऑफ द नेक्स्ट पीरियड, तो इसका मतलब है कि मेरे जो नेक्स्ट पीरियड का ओपनिंग इन्वेंटरी है वो ओवरस्टेट हो जाएगा और नेक्स्ट ईयर के जो मेरे प्रॉफिट हैं वो क्या कर जाएंगे, अंडरस्टेट हो जाएंगे, ठीक है. तो ये जो चीजें हैं इसको जरा थोड़ा सा गौर से देखिएगा, दैट द एंडिंग इन्वेंटरी ऑफ 94 इज बिकमिंग द बिगनिंग इन्वेंटरी, और बिगनिंग इन्वेंटरी मतलब बनने का मतलब है कि कॉस्ट ऑफ गुड्स अवेलेबल फॉर सेल भी आपकी 1000 से ओवर हो जाएगी और कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड भी ओवर होगी. तो व्हेन योर कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड इज ओवर, कॉरेस्पॉन्डिंगली द प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ 1995 इज गोइंग टू बी रिड्यूस. जी अगर आप यहाँ तक कोई क्वेश्चन लेना चाहते हैं तो ले लें. जी वुड यू लाइक टू टेक क्वेश्चन? No question at all. I'll move forward. चले नेक्स्ट हमारे पास है, दैट इज द कॉन्सेप्ट ऑफ द कॉस्टिंग इन्वेंटरीज. फाइन, कॉस्टिंग इन्वेंटरीज मीन द प्रोसेस ऑफ साइनिंग अ कॉस्टिंग इन्वेंटरी इज कॉल्ड एज द इन्वेंटरी कॉस्टिंग, ठीक है. द प्रोसेस ऑफ साइनिंग कॉस्ट टू द इन्वेंटरी इज कॉल्ड एज द इन्वेंटरी कॉस्टिंग. मीन दैट व्हाट इज द प्राइस एट विच यू वुड लाइक टू कीप द रिकॉर्ड ऑफ द इन्वेंटरी इन द बुक्स ऑफ अकाउंट, ठीक है. अब यहाँ पर हमारे पास इन्वेंट्री कॉस्टिंग के हवाले से, इन्वेंट्री प्राइसिंग के हवाले से, इन्वेंट्री वैल्यूएशन के हवाले से दो प्रोमिनेंट मेथड हैं. वन इज कॉल्ड एज द आइडेंटिफाइबल कॉस्टिंग मेथड, फाइन, एंड सेकंड इज कॉल्ड एज योर कॉस्ट फ्लो असम्पशन. ठीक है, वी आर रिक्वायर्ड टू यूज द आइडेंटिफाइबल कॉस्टिंग मेथड एट दैट पॉइंट इन टाइम whenever we deals in heterogeneous items. Mean that कि अगर मेरा business है और मेरे पास multiple किस्म, मेरे पास जो inventory पड़ी है उसमें every item is a unique item, that I deal with a lot of items but every item is a unique item. Mean fine, so when you are going to deal with the hundreds of items but one item differ with another item and another item differ with another item and this process is going to continue, at that moment we can use the identifiable costing method. For instance, that I have that in my store I have the four sort of inventory. One is called as inventory A, then B, then C, then D and then E. Okay, so mere paas ye panch mukhtalif kisam ki inventory hai and every inventory is having its own per unit cost. For instance, A का पर यूनिट कॉस्ट 100 है, B का 200 है, C का 300 है, D का 400 है, E का 500 है. तो अब इसके अंदर अगर मैं ये कहूँ कि आई एम गोइंग टू सेल द बी आइटम, तो बी आइटम को अगर मैं मार्केट के अंदर सेल करूंगा तो आई नो दैट इसका कॉस्ट क्या है, दैट इज ऑफ 200 rupees, ठीक है. सो मीन दैट आई हैव टू रिकॉर्ड द सेल एट अ पर्टिकुलर प्राइस एंड देन आई हैव टू रिकॉर्ड अ रिडक्शन इन द वैल्यू ऑफ इन्वेंट्री बाई 200 because I have sold the B item whose cost was 200, so mean that I have to recognize the cost of goods sold in my books of account. And remaining item A, T, D and E will be the part of my, that is the balance sheet, okay? Because these items are not yet sold, okay? तो आइडेंटिफाइबल कॉस्टिंग मेथड कब यूज करेंगे, व्हेनेवर वी आर गोइंग टू डील विद द हेटरोजीनियस आइटम. एंड सेकंड थिंग इज व्हेन वन आइटम डिफर विद अनदर आइटम, एट दैट पॉइंट इन टाइम वी नो व्हाट इज द कॉस्ट ऑफ ईच आइटम. फाइन, सो द आइटम व्हिच वी आर गोइंग टू सेल इनटू द मार्केट कॉरेस्पॉन्डिंगली वी आर रिक्वायर्ड टू रिकॉर्ड द कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड
and rest of the items will become the part of your inventory. Okay. Second is the concept of cost flow assumption. Second is the concept of cost flow assumption. A cost flow assumption बुनियादी तौर पे किस चीज की indication कर रही है? That we are required to use the flow assumption at that point in time whenever we deal in homogeneous item. जब हम homogeneous item के साथ deal कर रहे होते हैं तो उस वक्त हम क्या करते हैं? We are going to, that is whenever we are going to deal with the, you can say that that is the homogeneous item, at that moment we have to apply the concept of that is cost flow assumption. Flow assumption का मतलब ये होता है कि what is the sequence to whom we have to follow while selling the commodity into the market. ठीक है? For instance, अगर मैं ये कहता हूँ, I only deal with one item, that is A. I only deal with one item, that is an item A. Fine. But I have purchased the item A at a different prices. ठीक है? Just like right now we are going to face a problem in Pakistan, that is the petrol prices has declined. ठीक है, लेट्स सपोज दैट वी आर सेलिंग द वन आइटम दैट इज पेट्रोल. ओके, अभी हमने पेट्रोल 100 रुपए का खरीद के रखा था कि गवर्नमेंट ने उसकी प्राइस रिड्यूस करके 70 कर दी. ठीक है, तो इसका मतलब है कि नाउ आई एम एबल टू गेट अ न्यू पेट्रोल एट लेट्स सपोज ऑफ 68 रुपीज. मुझे 68 रुपए का पेट्रोल मिलता है टू होम आई हैव टू सेल इट इन टू द मार्केट एट 70 रुपीज. ठीक है, तो इसका मतलब अभी तो मेरे पास 100 रुपए वाला पेट्रोल पड़ा हुआ है. दो द पेट्रोल विच आई हैव परचेज ऑफ 100 रुपीज वो मेरे पास पड़ा हुआ है, बट नाउ द मार्केट प्राइस इज डिक्लाइन फ्रॉम 100 टू 68 रुपीज. ठीक है, सो व्हाट शुड आई डू, मुझे अब क्या करना चाहिए? इसका मतलब है आई डील इन पेट्रोल बट आई एम गोइंग टू परचेज द पेट्रोल एट डिफरेंट प्राइसेस. ठीक है, इफ आई एम गोइंग टू परचेज द पेट्रोल एट अ डिफरेंट प्राइसेस, नाउ व्हाट इज द लॉजिक टू होम आई हैव टू यूज इन ऑर्डर टू डिटरमिन द वैल्यू ऑफ इन्वेंट्री. And what is the logic I have to use in order to determine the value of cost of goods sold? So, जब हम logic को determine करते हैं, तो at that moment we are going to specify some of the way. This is called as the cost flow assumption. We are having three assumptions. The first assumption is first in, first out. तो उसमें कहता है कि जो सामान तुमने पहले खरीदा है, पहले उसको ही तुम क्या करो, बेचो. Second assumption is last in, first out. कि जो सामान तुमने मोस्ट रिसेंटली खरीदा है इसको पहले आउट करो. ओके, और जो थर्ड मेथड होता है दैट इज कॉल्ड एज अ वेटेड एवरेज मेथड. दैट इज कॉल्ड एज अ वेटेड एवरेज मेथड. ठीक है, सो दीज आर द थ्री डिफरेंट असम्पशंस व्हिच आर अवेलेबल विद अस टू होम वी कैन यूज इट इन ऑर्डर टू डिटरमिन द वैल्यू ऑफ इन्वेंटरी एज वेल एज कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड. जी, इफ एनी वन ऑफ यू वुड लाइक टू टेक अ क्वेश्चन एट दिस पॉइंट यू आर वेलकम टू आस्क द क्वेश्चन. ओके सर, अच्छा, वेरी गुड दानियाल खान. ओके है तो बड़ी अच्छी बात है. जी, वेरी गुड, लगता है आप सब लोगों ने बहुत पढ़ा हुआ है. चले जी, इसके अंदर कहता है 10 असम्पशंस. जी 10 असम्पशंस इसके अंदर कुछ हमारे पास हैं के बुनियादी तौर के ऊपर कॉस्ट फ्लो असम्पशन को यूज करने के बेनिफिट्स क्या हैं. तो पहला बेनिफिट इसका है टू हेल्प प्रिवेंट मैनिपुलेशन ऑफ अकाउंटिंग रिजल्ट्स. कि अगर हम अकाउंटिंग रिजल्ट्स की मैनिपुलेशन से बचना चाहते हैं तो यू मस्ट हैव टू फॉलो अ पर्टिकुलर सीक्वेंस. फॉर इंस्टेंस, जिस वक्त आप फर्स्ट इन फर्स्ट आउट यूज कर रहे होते हो तो हमें पता लगता है कि यू आर गोइंग टू यूज सम सीक्वेंस. ठीक है, तो जो आइटम आपने पहले खरीदे दी था आइटम टू होम यू हैव सोल्ड ऑन फर्स्ट बेसिस. ठीक है, जब आप लास्ट इन फर्स्ट आउट यूज कर रहे होते हो तो अगेन यू आर गोइंग टू फॉलो अ पर्टिकुलर सीक्वेंस. आप कहते हैं जो हमने मोस्ट रिसेंट खरीदे थे उसको हमने पहली बेसिस पे आउट किया है. ओके, सेकेंडली वो कहता है टू अवॉइड द प्रॉब्लम ऑफ आइडेंटिफाइंग स्पेसिफिक कॉस्ट विद अ पर्टिकुलर यूनिट ऑफ इन्वेंट्री. ठीक है, अगर हम किसी एक फ्लो असम्पशन को फॉलो नहीं करेंगे तो हमारे लिए ये जानना डिफिकल्ट हो जाएगा कि कौन से आइटम हमने बेचे और कौन से आइटम इन्वेंट्री में है. जो आइटम बेचे उनकी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड कैसे डिटरमिन करें और जो इन्वेंट्री में है उनकी हम एंडिंग इन्वेंट्री की वैल्यू कैसे डिटरमिन करें. But if we are going to follow an assumption, at that moment there will be a no problem with us. Okay, जी? अब इसके अंदर पहली example discuss करने जा रहा हूँ, the concept of first in first out method. तो इस first in first out को जरा गौर से देखिएगा कि बुनियादी तौर पे ये हमें क्या बताता है.
ये कहते हैं जी कंसिडर द प्रॉब्लम ऑफ असाइनिंग कॉस्ट टू एन एंडिंग इन्वेंट्री ऑफ 100 जैकेट्स गिवन इन द फॉलोइंग इंफॉर्मेशन। ठीक है, अब वो बुनियादी तौर पे ये कहता है कि हमने जितने भी आइटम खरीदे हमारे पास 100 यूनिट्स बच गए, तो वो कौन से 100 यूनिट की वैल्यू को कैसे डिटरमिन करें। तो इफ यू आर गोइंग टू यूज द मेथड ऑफ फर्स्ट इन फर्स्ट आउट देन हाउ वी कैन डिटरमिन द वैल्यू ऑफ इन्वेंट्री। ये उसने कहा कि हमारे पास 80 यूनिट्स हैं, तो हमने 15 का खरीदा था, 150 यूनिट है 20 के खरीदे थे, 60 यूनिट है जिसको हमने 25 का खरीदा है, तो इसका मतलब है ये हमारे पास टोटल 290 यूनिट्स है और इनकी जो टोटल प्राइस है 5700 है। अब हमेशा याद रखिएगा, नाउ वी आर गोइंग टू डील विद अ सिंगल आइटम, होमोजीनियस आइटम, बट वी आर गोइंग टू परचेज दिस होमोजीनियस आइटम एट अ डिफरेंट प्राइसेस, देन व्हाट इज द प्राइस एट विच आई शुड रिकॉर्ड द कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड एंड व्हाट इज द प्राइस एट विच आई शुड रिकॉर्ड द एंडिंग इन्वेंटरी। अब हमने वो कहता है 290 में से 100 यूनिट बच गए, तो वो 100 यूनिट कौन से वाले होंगे, तो इसका मतलब है 290 में से 100 यूनिट बच गए तो सेल कितने हुए, 190 यूनिट सेल हुए, तो पहले हम 80 यूनिट सेल करेंगे। ठीक है, पहले हम 80 यूनिट सेल करेंगे 15 वाले फर्स्ट इन फर्स्ट आउट के तहत। अब 110 यूनिट सेल करेंगे 20 के हिसाब से, तो हमारे यहाँ पे 40 यूनिट बचेंगे 20 वाले और 60 यूनिट हमारे पास बचेंगे 25 वाले। इन दिस वे वी कैन डिटरमिन द वैल्यू ऑफ इन्वेंट्री अंडर योर कॉस्ट, अंडर योर दैट इज योर फर्स्ट इन फर्स्ट आउट मेथड। सो नाउ वी आर हैविंग 60 यूनिट एट द रेट ऑफ 25 एंड 40 यूनिट एट द रेट ऑफ 20। इन दिस वे वी हैव टू डिटरमिन द वैल्यू ऑफ इन्वेंट्री बाय दिस वन। ओके, तो वो कहता है कि 290 यूनिट थे उसमें से 100 बच गए, 190 यूनिट आपने बेच दिए हैं, तो जो 190 यूनिट थे उनकी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड क्या है, वो मैंने आपको पहले बताया था कि फर्स्ट इन फर्स्ट आउट मेथड में देखिएगा कि क्या बनता है। फर्स्ट इन फर्स्ट आउट में 80 यूनिट 15 के हिसाब से सेल किए थे और 110 यूनिट हमने 20 रुपए के हिसाब से सेल किए थे, तो 80 यूनिट 50 के हिसाब से और उसके बाद ये, तो इन दिस वे वी हैव टू डिटरमिन द वैल्यू ऑफ कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। अगर वो कहता है कि वी बिलीव ऑन लास्ट इन फर्स्ट आउट मेथड, फिर देखें क्या सिचुएशन होगी। तो लास्ट इन फर्स्ट आउट मेथड के अंदर हम 100 यूनिट की वैल्यू किस तरह से डिटरमिन करेंगे जी। अब 110 यूनिट हमने, अब हमने जो है 190 यूनिट सेल करने हैं, तो लास्ट इन फर्स्ट आउट में सबसे पहले 60 वाले यूनिट सेल करेंगे 25 रुपए वाले, फिर हम 60 है तो 130 यूनिट सेल करेंगे 20 वाले। अब हमारे पास क्या बचा, 20 यूनिट्स बच गए 20 वाले और 80 यूनिट्स हमारे पास 15 वाले बचे, तो 80 यूनिट 15 वाले, 20 यूनिट 20 वाले। इन दिस वे वी हैव टू डिटरमिन द वैल्यू ऑफ इन्वेंट्री, तो इसका मतलब है लास्ट इन फर्स्ट आउट में एंडिंग इन्वेंट्री की वैल्यू 1600 है, जबकि फर्स्ट इन फर्स्ट आउट मेथड के अंदर जो एंडिंग इन्वेंट्री की वैल्यू थी वो 2300 थी। तो दिस इज द बेसिक डिफरेंस, दैट इफ यू बिलीव ऑन फर्स्ट इन फर्स्ट आउट देन द वैल्यू ऑफ इन्वेंट्री विल बी डिफरेंट एंड द वैल्यू ऑफ कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड इज ऑल्सो डिफरेंट, एंड इफ यू बिलीव ऑन लास्ट एंड फर्स्ट आउट देन वैल्यू ऑफ इन्वेंट्री विल बी डिफरेंट एंड कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड विल ऑल्सो बी डिफरेंट। ठीक है, तो हमारा जो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड एंड लास्ट इन फर्स्ट आउट आता है वो है 4100 का आता है। ठीक है, उसके बाद हमारे पास जो फाइनल तीसरा मेथड है, दिस इज कॉल्ड एज अ वेटेड एवरेज मेथड। इस वेटेड एवरेज मेथड में हम क्या करते हैं कि हम कॉस्ट ऑफ गुड्स अवेलेबल फॉर सेल को डिवाइड कर देते हैं टोटल नंबर ऑफ यूनिट अवेलेबल फॉर सेल। इन दिस वे वी हैव टू कंप्यूट अ प्राइस, तो हमारे पास जो कॉस्ट ऑफ जैकेट्स अवेलेबल फॉर सेल थी 5700 की और टोटल नंबर ऑफ यूनिट्स है 290, तो 5700 को 290 पे डिवाइड करें तो आपके पास प्राइस आ जाती है 19.65। तो इसका मतलब है अब आप जो 190 यूनिट सेल करेंगे उसको मल्टीप्लाई करते हैं 19.65 से, और जो 100 यूनिट बचेंगे उनको भी आप मल्टीप्लाई करते हैं विद 19.65 से। इन दिस वे यू विल बी एबल टू डिटरमिन द वैल्यू ऑफ इन्वेंट्री। ठीक है, तो आज आप इन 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 कॉन्सेप्ट को अच्छी तरह से घर में बैठ के पढ़ें। मैं आपको चैप्टर नंबर 7 अगर आप लोगों के पास नहीं है तो इसकी मैं आपको जो है फोटोकॉपी भिजवा देता हूं। ठीक है, और जो चैप्टर नंबर 6 है उसको भी करेक्ट करके आपको भिजवा देता हूं, ताकि चैप्टर नंबर 6 की जो आज एग्जाम्पल डिस्कस की उसको भिजवा देता हूँ। तो इसको अच्छी तरह से थ्रेटिकली पढ़ें, फिर इंशाल्लाह जो नेक्स्ट क्लास होगी उसमें देखेंगे। सो नाउ द नेक्स्ट क्लास इंशाल्लाह विल बी ऑन द नेक्स्ट वीक। ठीक है, तो नेक्स्ट वीक में मुझे डेट बता दें आप अपना और टाइम बता दें कि जिस टाइम पे आप लेना चाहें। मंडे को कितने बजे? मंडे को कितने बजे लेंगे क्लास? मंडे को 9 पे ले लें क्लास। मंडे 9 to 10 इज ओके। यस सर, 9 ठीक है। 9 ठीक है, 9 क्योंकि 10 बजे इवनिंग वालों की क्लास है, तो 9 बजे मंडे वाले दिन आपकी क्लास हो जाएगी। सर हम लोगों का लेक्चर होता है 9 बजे। वो कौन सा, वो कौन है जो इकता रहमान, कौन है ये रिपीटर हो आप? जी सर।
अच्छा 9 बजे किसकी क्लास है मंडे वाले दिन? सर सर लिया के जावे। अच्छा ठीक है, लिया के जावे साहब का आप लेक्चर ले लें, ठीक है। फिर 10 बजे मेरी क्लास है उनके साथ, दिल्ली वालों के साथ, ठीक है। फिर उसमें बताएं कितने बजे आपने बैठना है मेरे साथ। 11 बजे ठीक है, 11 से 12 सर हम लोग तो फ्री हैं, इनसे कुछ जी आप लोग बताएं भाई। 11 बजे ठीक है, ओके। यस सर चले 11 बजे ठीक है, ओके फाइन। तो इंशाल्लाह आई वुड लाइक टू सी यू ऑन डे एट 11। तो बाकी के जो मामला है उसको मैं आपके साथ शेयर कर लूंगा। थैंक यू वेरी मच सर। चैप्टर सेंड कर देना ये सर। ये मैं कर दूंगा, बिल्कुल कर दूंगा भाई, आ जाएगा चैप्टर, आ जाएगा आपको, ठीक है। थैंक यू सर। अच्छा जो लोग हैं उन्होंने अपनी प्रेजेंट मार्क कर दी है? यस सर। चलो ठीक है, शाबाश। थैंक यू सर।